आज हम आ चुके हैं कि दोबारा से एक अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर। आज हम करने जा रहे हैं राउटर की अनबॉक्सिंग। ये टीपी लिंक का करेंगे, इसकी आज अनबॉक्सिंग। ये है टीपी लिंक का आर्चर C60 राउटर, जो कि है AC 1350 वाईफाई राउटर। और इसके साथ में हमें मिलती है 3 साल की वारंटी कंपनी की तरफ से। और इसी में हमें मिलता है ये ड्यूल बैंड राउटर है 5 प्लस में। इसके साथ हमें 5 एंटीना मिलते हैं इसमें, जाकि ज़्यादा कवरेज हो सके। इसके जो 2 एंटीना है आगे के, ये है 5 गीगाहर्ट्ज़ के, उसके पीछे 3 एंटीना है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के। इसे हम एक नेटवर्क पॉइंट एक्सेस पॉइंट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। और ये दूसरे राउटरों से ज़्यादा कवरेज देता है, इसमें लिखा है। ये मैंने परचेज़ किया ऑफलाइन मार्केट से 2000 रुपये का। अगर किसी को भी 2000 रुपये में चाहिए तो वो नीचे कमेंट कर सकता है, मैं उसे 2000 रुपये में अवेलेबल करा दूँगा बिल बिल सबके साथ। फटाफट से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है और क्या वाईफाई की क्वालिटी, राउटर की क्वालिटी है। करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। बॉक्सेस का बड़ा है, सबसे पहले देखने को मिलता है राउटर, उसको बाद में देखेंगे। इसके साथ हमें मिलती है डेटा केबल देखने को, राउटर की कैट 5 देखने को मिल जाती है हमें। क्वालिटी इसकी नॉर्मली है। उसके साथ ही में हमें इसमें देखने को मिल जाता है एक इंस्टॉलेशन गाइड, तो इसे पढ़ सकते हैं अगर आप चाहें तो, या फिर आप इसमें नीचे QR कोड दिया है, इसको स्कैन करके वीडियो भी देख सकते हैं, जिससे आप इसे आसानी से सेटअप कर सकते हैं राउटर को। इसके साथ ही में हमें छोटे मोटे ऑर्डर देखने को मिल जाते हैं। एक बिल है मेरा इसमें, उसी के साथ में हमें ये अडेप्टर देखने को मिलता है, जो कि है 12 वॉट का। और ये टीपी लिंक का ये अडेप्टर है। क्वालिटी इसकी नॉर्मली है, ना ज़्यादा अच्छा है ना ज़्यादा बेकार है, क्वालिटी इसकी नॉर्मल है। ये टीपी लिंक का ही है। इसको करते हैं साइड और राउटर के ऊपर पिन्नी लगी हुई है, लेमिनेशन ऐसी नकली सी। इसके साथ ही में इसमें 5 घंटियाँ देखने को मिलती हैं, और इसे आप किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। घंटियों को हर जगह हर डायरेक्शन में हो जाती है। उसके साथ ही में हमें ऊपर इसमें यहाँ देखने को मिलती है LED इंडिकेटर। टीपी लिंक की ब्राइटनेस 2 रखी है, वाइट कलर का है, प्लास्टिक हैवी है। इसी में हमें नीचे इसका पिन देखने को मिल जाता है, जो कि पासवर्ड भी बोल सकते हैं आप। जब आप इसे स्टोर करेंगे तो आपको ये डालना पड़ेगा। उसके साथ ही में इसकी एक्सेस गाइड नीचे देखने को मिल जाती है। और नीचे वेंटिलेशन के लिए छोटे छोटे छेद दिए गए हैं, ताकि इसमें जो हवा बाहर निकल सके। और इसी में पीछे हमें एक इंटरनेट पोर्ट देखने को मिल जाता है, साथ ही में 4 लैन पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। पावर के लिए 12 वोल्ट का ये देखने को मिल जाता है। उसके साथ ही पावर बटन हमें ऑन ऑफ बटन देखने को पीछे मिलता है। BPS ऑन ऑफ बटन हमें पीछे देखने के लिए मिलता है, और एक रीसेट बटन देखने को मिलता है। ओवरऑल इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, और देखने में भी प्रीमियम भी नहीं है ये, और ना ही ज़्यादा लो क्वालिटी का है। काफ़ी अच्छा राउटर है देखने में। तो हम इसके लेकिन इसके जो नीचे वेंटिलेशन है काफ़ी छोटे छोटे हैं, जिससे कि ये जल्दी हीट हो जाएगा मेरे अंदाज में। आप इसे दीवार पे भी लगा सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इसको सेट करके देखते हैं इसकी स्पीड कितनी देता है। चलिए चलते हैं कंप्यूटर की तरफ। तो दोस्तों देखिए, अब हम कनेक्ट हो चुके हैं अपने नेटवर्क से। यहाँ पे मैं आपको चेक करा देता हूँ। देखिए नेटवर्क कनेक्टेड आ चुका है, तो देख सकते हैं। चलिए अब कर लेते हैं इसका फटाफट से स्पीड टेस्ट। इसका स्पीड टेस्ट दोस्तों हम 3 लेवल्स में करके देखते हैं। 3 बार इसका स्पीड टेस्ट करके देखेंगे क्या रिजल्ट आता है। तो चलिए रूम मैंने ओपन कर लिया है, फटाफट से करते हैं इसका स्पीड टेस्ट। मेरा जो प्लान है वो है 100 Mbps का। ये हमारा 10 ब्रॉडबैंड है मेरा। इसको करते हैं, इसको क्या रिजल्ट होता है। ये मैंने डायरेक्ट
लैन केबल लगा के किया है और अभी मैं आपको वाईफाई के थ्रू भी करके दिखाऊंगा। ये लैन केबल लगाने से आप देख सकते हैं पिंग भी 3 आ रहा है। और अभी हम आपको मोबाइल में भी एक बार करके दिखाई देंगे। डाउनलोडिंग स्पीड आपने देख लिया, ये पहला लेवल है। 3 पर ट्राई करके देखेंगे हम इसे ये कितना आता है। फर्स्ट टाइम में आपने देख लिया, ये टीपी लिंक का राउटर है। ये 5 गीगाहर्ट्ज़ में कनेक्टेड है गाइस। अब एक बार दोबारा करके देखते हैं क्या रिजल्ट होता है। तो मैंने दोबारा कर दिया है। Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. एक बार और टेस्ट करके देख लेते हैं, उसके बाद हमारे आगे रिज़ल्ट आ जाएगा कि कितनी स्पीड दे रहा है और ये कितनी नहीं दे रहा है। इसके बाद एक बार गाइस वाईफाई के थ्रू भी करके देख लेंगे। ये मैंने लैन केबल से किया है और अब लैन केबल हटा के इसके बाद वाईफाई से करके देखते हैं। तो मैक्सिमम ये मेरा 100 MB का प्लान है, उस हिसाब से तो ये स्पीड ठीक ही दे रहा है। और एक बार वाईफाई से और देख लेते हैं कि वाईफाई वायरलेस में कितनी स्पीड दे रहा है। The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. चलिए एक बार इसको वायरलेस देखते हैं कितनी स्पीड देता है। We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. चेक करा देता हूँ उसकी वायरलेस स्पीड। तो चलिए एक बार इसकी स्पीड वायरलेस मोबाइल पे चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए अब मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। अब देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए मैं किसी दूसरे नेटवर्क से कनेक्टेड हूँ इसी वक्त, और अब मैं अपना नेटवर्क यूज़ कर देता हूँ। ये आ चुका है, देखिए 5G लिखा हुआ है। ये कनेक्ट हो चुका हूँ मैं इससे। अब मैं आपको इसकी स्पीड चेक करा देता हूँ एक बार। ये आ जाते हैं हम स्पीड टेस्ट पर। तो देखिए आ चुका है मेरा डैन ब्रॉडबैंड है, आपने भी पीसी पे देखा था। चलिए करते हैं बिगिन। इसको भी दोस्तों 3 बार करके देख लेते हैं कि क्या स्पीड रहती है। तो फर्स्ट अटैम्प्ट में आप देख ही रहे हैं कितनी है। मेरा 100 Mbps का प्लान है।
close till I get up. Time is मेरा बढ़ रहा है लेकिन स्पीड वही है, पिंग 5 हो गया है। तो ओवरऑल इस स्पीड मतलब ठीक दे रहा है ओवरऑल, और एक्यूरेंसी भी इसकी अच्छी है। ये टेस्ट जो है मोबाइल का, ये मैं अपने उस रूम से किसी दूसरे रूम में कर रहा हूँ, तो ये 3 दीवारों के बाद की स्पीड है। 3 दीवारों के बाद भी उतनी स्पीड दे रहा है ये, मतलब ठीक है, ड्यूरेबिलिटी ठीक है इसकी। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए प्लीज़ सपोर्ट में, चैनल को सब्सक्राइब करें, और जिस किसी को भी राउटर लेना हो ऑनलाइन से कम में और बिल वगैरह सब मिल जाएगा, तो आप प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करें, मैं आपको अवेलेबल करा दूँगा।